अच्छी किताबें और अच्छे लोग तुरंत समझ में नहीं आते, उन्हें पढ़ना पड़ता है। तो कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं Realme 3 Pro की अनबॉक्सिंग का। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिएगा और जो फर्स्ट में आपने बात सुनी यार उसके बारे में आपका जो विचार है वो मेरे कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताइएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे फाइनली अपना Realme 3 Pro और इस बॉक्स को ओपन करते हैं। तो इस बॉक्स को देखते हैं क्या इसमें। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स है कुछ और ये जो बड़ा वाला इसमें पैकेज था। तो दोस्तों इस पैकेज में क्या है भाई, तो यहाँ पे मुझे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे सिम एजेक्शन टूल पड़ा हुआ है इसमें, और यहाँ पे ये फ़ोन पड़ा है इसमें Realme 3 Pro जो ब्लैक कलर में है। तो दोस्तों आप ब्लैक कलर ना लें क्योंकि ब्लैक थोड़ा अच्छा नहीं दिखेगा आपको, ये बिल्कुल सही नहीं है ब्लैक कलर। आप दूसरे कलर में इस फ़ोन को ले सकते हैं क्योंकि बहुत सारे कलर है। और बिल्कुल इसका जो बात करें बैक रियर का तो काफ़ी अच्छा है। और इस बॉक्स में और क्या है भाई, तो यहाँ पे पड़ा हुआ एक वॉल चार्जर जो बहुत ही कमाल का है। ये बहुत सारे ओप्पोज़ के फ़ोन में भी मिलता रहता है। तो रियलमी जैसे कि ओप्पो का ही ब्रांड है, आपको ही पता है। और क्या भाई इसमें, तो यहाँ पे इस बॉक्स में और एक पड़ा हुआ है एक USB केबल जो मेरे ख्याल से लगता है माइक्रो USB है। जी हाँ, माइक्रो USB केबल पड़ा हुआ है इसमें जो बहुत ही अच्छा है, दमदार है भाई, मजबूत है थोड़ा, आराम से आप कहीं भी लेकर जा सकते हो, चार्ज कर सकते हो, किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं ये Realme 3 Pro फ़ोन का फुल स्पेसिफिकेशन और डिज़ाइनिंग की। तो दोस्तों देखो ये फ़ोन जो है यार ऊपर से देखने में काफ़ी अच्छा है और जब आप इसको हाथ में पकड़ोगे तो फुल हैंड कवर हो जाएगा आपका, बिल्कुल अच्छा से आप इस फ़ोन को रखोगे। और यहाँ पे रियर में मिलेगा आपको फिंगरप्रिंट सेंसर, डबल कैमरा, एक फ्लैश लाइट और यहाँ पे पिन। और दोस्तों यहाँ पे देखिए सेंसर टाइप का होता है और यहाँ पे 3.5 mm का जैक और पावर बटन और वॉल्यूम बटन। ये बात तो आपको पता है कि जैसे होता है वैसे इसमें भी दिया गया है लेफ्ट राइट करके। और दोस्तों ऊपर में एक छोटा सा ये है कुछ। और उसके बाद दोस्तों इस फ़ोन का अगर बात करते हैं कि क्या ये फ़ोन टिकाऊ होगा, तो दोस्तों फ़ोन काफ़ी अच्छा है, टिकाऊ होगा। और लुक ऊपर से आप खुद देख सकते हो, यू टाइप का नोच है जो बहुत ही ज़बरदस्त है, मुझे तो अच्छा लगा यार फ़ोन चलाने में। तो दोस्तों अब क्या करते हैं, यहाँ पे एक डिज़ाइनिंग ये है कि यहाँ पे जो इसका स्लॉट है, तो दोस्तों ये स्लॉट में आप 2 सिम ऐड कर सकते हो। जैसे कि दिखाता हूँ यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे आप 2 4G सिम ऐड कर सकते हो और एक चिप। दोस्तों ये है इसका कुछ डिजाइनिंग और स्पेसिफिकेशन। दोस्तों इसका बहुत ही कमाल का है। आप अमेज़न का लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जाके चेक कीजिए।